तालीम सबसे अहम उन्सुर है इंसान की तरक्की के लिए। तालीम से बड़ा जुज़ कोई नहीं है इंसान की तरक्की के लिए। जाहिर सी बात है, आप अभी आपने सुना कि वो गरीब परिवार में पैदा हुए, लेकिन इतने महान कैसे बने कि उन्होंने अपने अंदर काबिलियत पैदा की, सलाहियत पैदा की, एजुकेशन हासिल की। तो हमें भी आज के वक्त में जिस तरीके की टेक्नोलॉजी वगैरह आ गई है, अगर अपने पसमानदा भाइयों को, अपने पसमानदा नौजवानों को आगे ले जाना है, उन्हें तरक्की तक पहुंचाना है, बामे उरूज तक पहुंचाना है, उनकी ज़िंदगियों को संवारना है, समाज के ताल्लुक़ से, सकाफ़त के ताल्लुक़ से, कल्चर के ताल्लुक़ से, मुआशरे के ताल्लुक़ से, रोज़गार के ताल्लुक़ से अगर उनको आगे बढ़ाना है तो इन हज़रात की ज़िंदगी से तर्ज़ ज़िंदगी हमें अपनाना होगा। जिस राह पर ये हमारे अली हुसैन आसिम बिहारी रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग चले हैं, उनकी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी में लाना होगा, तब जाकर हम तरक्की कर सकते हैं। तो हम ये कोशिश करें, दानिश्वरान कौम मिल्लत की ये ज़िम्मेदारी है कि हमारे नौजवान जो तालीम से दूर हैं, रोज़गार से दूर हैं, है ना, मुआशरे समाज में उनका कोई रोल नहीं है, मुल्क की तरक्की और उसके ताउन में कोई किरदार नहीं निभा पा रहे हैं, उनको हम जागरूक करें, उनको बेदार करें। उनके लिए जाहिर सी बात है, जब तक तालीमी मराकिज़ नहीं होंगे वो कहाँ से सीखेंगे, उनमें तरबियत कहाँ से आएगी, उनकी इस्लाह कहाँ से होगी। तो ये हम सब की ज़िम्मेदारी है कि इस तरह की यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेजेस कायम किए जाएँ जहाँ पिछड़े वर्ग के लोगों को भी संवरने का, सीखने का मौका मिले और वो भी उन खुशहाल लोगों की तरह खुशहाली के साथ ज़िंदगी गुजार सकें जिस तरह और उमरा मालदार लोग ज़िंदगी गुजारते हैं। अभी मैंने एक हदीस और एक कुरान करीम की आयत हमने आपके सामने पढ़ी, वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। इस आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि फ़रिश्तों से अल्लाह ताला ने कहा, ऐ फ़रिश्तों, हम इस ज़मीन पर एक नाइब बनाना चाहते हैं, खलीफा बनाना चाहते हैं। खलीफा क्या होता है? खलीफा होता है निज़ाम दुनिया को चलाने वाला, निज़ाम को संभालने वाला, ज़िंदगी को उस्तवार करने वाला। अब हमारे मुल्क में, हमारे आइन में जो भी तरीक़ेकार हैं, हमें अपने आप को भी, दूसरे लोगों को भी जागरूक करना होगा और सियासी शऊर भी हमें बेदार करनी होगी। तो हर एतबार से हमें जागरूक होना होगा ताकि हम खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकें। और दूसरी हदीस जो आपके सामने पढ़ी, उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उज़कुरू महासिना मौताकुम, कि ऐ लोगों, तुम्हारे लोगों में से जो इस दुनिया से गुजर गए, इंतकाल कर गए, वफ़ात पा गए, डेथ कर गए, उनको याद करने के लिए तुम कोई मौका तलाश किया करो, उनकी अच्छाइयों को बयान किया करो। उज़कुरू, याद करो उनको, महासिना मौताकुम, अपने दुनिया से गए हुए लोगों की अच्छाइयों को बयान करो। तो इस एतबार से भी ये जो मौका है, ये जो मंच है जिसमें हज़रत मौलाना अली आसिम हुसैन बिहारी रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र खैर हो रहा है, ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने मरहूमीन के अच्छाइयों को लोगों के सामने बयान किया करो, उसको उजागर किया करो। और जाहिर सी बात, ये तो बड़ी अजीम हस्ती हैं, इनकी ज़िंदगी से हमें सीख मिलता है कि कैसे पसमानदा तबक़ात को आगे ले जाना है और कैसे गरीबी से ऊपर उठकर आम लोगों के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है। तो जाहिर सी बात है, जो इनकी ज़िंदगी के उसूल हैं, अलमोल ख़ज़ाने हैं, हमें उन्हें अपनाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम और मेरे सभी मीडिया बंधुओं को नमस्कार, सभी का खैर मकदम। मेरे सभी मेहमान जो स्टेज फरमा हैं और जो मेरे भाई इस प्रोग्राम में शिरकत किए हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले हम अपने बुज़ुर्ग, हमारे रहबर बाबा आसिम बिहारी जी, उनको राज अक़ीदत पेश करते हैं। और उनकी जीवनी से जो हमने खुद एक मैसेज लिया है, वो अपने भाइयों के बीच रखना चाहते हैं। एक सादा, सिंपल और एक गरीब परिवार से हमारे बाबा
उठ करके हम लोगों के बीच एक मैसेज लेकर के आए, क्योंकि उन्होंने वो पसमानदगी झेली थी, वो गरीबी झेली थी जो आज हमें महसूस करनी चाहिए कि एक गरीब परिवार से एक बच्चा अगर एजुकेशन के लिए निकलता है तो उसके परिवार को कितनी परेशानियां झेलनी होती हैं। सरकारी स्कूल तक भी अगर उस बच्चे को जाना होता है तो आज हमारे गरीब परिवार जो पसमानदा समाज से हैं वहाँ तक भी पहुँचाने में उस बच्चे को उसको बड़ी कठिनाइयाँ उठानी पड़ती हैं, क्योंकि आज भी वो व्यवस्था हमारे समाज को, दबे कुचले शोषित वंचित समाज को, पसमानदा समाज को, अर्जाल समाज को वो सारी परेशानियां आज भी झेलनी पड़ रही हैं। उसका एग्जाम्पल आप किसी भी देहात में आप चले जाइए, ये शोषित वंचित और दबा कुचला समाज है, आपको गांव के बाहर मिलेगा, झोड़ के किनारे मिलेगा, बस्ती से बाहर मिलेगा। और बस्ती से बाहर किसको रखा जाता है? बस्ती से बाहर उसको रखा जाता है जो समाज से हटा दिया जाता है। ये सोच कहाँ से आई, इसको भी हमें समझना बहुत ज़रूरी है। ये सोच आई हमारे अशराफिया भाइयों से। हमारे अशराफा भाइयों ने जो अशराफियत फैलाई और हमारे पसमानदा दबे कुचले शोषित और वंचित समाज को समाज के अंदर से उठा करके गांवों के बाहर फेंक दिया। आज भी आपको वो देखने को मिलेगा, चाहे वो धोबी हो आपको झोड़ के किनारे मिलेगा, लुहार बड़ी हो वो गांव के बिल्कुल कोने के बाहर मिलेगा, मंसूरी हो धुना वो भी आपको बस्ती से बाहर मिलेगा, वाल्मीकि हो शिवपर, मोची हो कोई सम्मान नहीं मिलेगा। वो लड़ाई जो हमारे बाबा आसिम बिहारी जी ने शुरू की थी वो असल लड़ाई ये है। नौकरियां जब हमें मिलेंगी, जब मिल जाएंगी, हमें सांसद के टिकट जब मिलेंगे मिल जाएंगे, हमें विधायक के टिकट जब मिलेंगे मिल जाएंगे, हमें सबसे पहले ज़रूरत है बराबरी के सम्मान की। ज़रूरत है कि नहीं भाइयों? तो जो हमारे समाज के दबे कुचले शोषित और वंचित पसमानदा अर्जाल समाज के जो लोग आज भी गांव देहातों में जोड़ के किनारे अपने जीवन व्यापन कर रहे हैं, अपने बच्चों को ना तालीम दे पा रहे हैं और ना ही अच्छा उनका रहन सहन है, ना उनका अच्छा खान पीन है, और पहनने के लिए भी आपको क्या बताएं, क्योंकि इस चीज़ से हम बहुत अच्छे से रूबरू हो चुके हैं। आसिम बिहारी जी ने जो हमें रास्ता बताया है, जो उनकी जीवनी से हमने पढ़ा है, वो सारी चीज़ें वो उस वक्त भी थी और आज भी हैं। तो हमें इस बात को समझना चाहिए कि नहीं समझना चाहिए? आज हम शहरों में आ गए हैं, थोड़ा सक्षम हो गए हैं, लेकिन हम अपने गांव देहात की तरफ नहीं देखते। क्यों नहीं देखते? क्या हमारा फर्ज नहीं बनता? फिर हमारे जो दादा की जो बाकी औलादें हैं, हम तो शहर आ गए, जो आज भी गांव में रह रही हैं, जिनको आज भी दबाया जाता है, जिनको आज भी शोषण किया जाता है, क्या उसकी हिमायत हमें नहीं करनी चाहिए? करनी चाहिए कि नहीं? तो हम कहाँ सोए हुए? तो हमने यहाँ एक नारा दिया है, उठो जागो अपना हक मांगो। जब तक उठोगे नहीं, जागोगे नहीं, आपको हक नहीं मिलेगा। और हमारा हक सबसे पहले सम्मान का है। जो अशराफिया सोच ने, अशराफिया समाज ने
जो हमारा उत्पीड़न किया है, हमारे समाज का उत्पीड़न किया है, उससे हमें रूबरू होना पड़ेगा। हम शहर में आकर के बड़े से बनने की कोशिश ना करें, बल्कि अपने बैकग्राउंड में भी जाने की कोशिश करें कि हाँ, हमारे दादा परदादा जो हमारे ख़ानदानी लोग वो आज भी शोषित और वंचित और पीड़ित हैं, उनकी तरफ भी हम अपना ध्यान दें। और उसके लिए 3 लोगों की ज़रूरत है, 3 लोगों की। पहला शख्स दौलतमंद, जिसे अल्लाह ने नवाज दिया। दूसरा हमारा भाई जो सक्षम भी हैं और समझदार भी हैं, पढ़े लिखे भी हैं, जिनको फिक्रमंद कहा जाता है। एक फिक्रमंद की भी हमें जरूरत है। एक सबसे निचले तबके का जो शोषित है, जो सिर्फ और सिर्फ आज अपने परिवार को पालने के लिए, सिर्फ अपने परिवार को पालने के लिए वो एक दायरे में बंद करके रह गया है। उसे हम बाहर जब तक नहीं लाएंगे, सड़क पे नहीं आएंगे, अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ेंगे, तब तक हमें वो अधिकार नहीं मिल सकता। हमें सीखना चाहिए हमारे अपने दलित भाइयों से। बाबा साहब अकेले जरूर थे, लेकिन उनके बैकग्राउंड भी अगर हम चेक करें तो उनके पीछे भी ये 3 लोग थे। दौलतमंद भी थे जिन्होंने उनका साथ दिया, दानिशमंद भी थे जिन्होंने उनका साथ दिया, और सलाहियतदार जो लोग थे हमारे उनके समाज के, वो भी उनके साथ थे। अकेले बाबा साहब नहीं थे। आज हमें भी ज़रूरत है, हमें दानिशमंद की भी ज़रूरत है, हमें फ़िक्रमंद की भी ज़रूरत है, और अपने जो निचले तबके की उसकी भी ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा अगर आप फेल हैं तो वो सिर्फ अपने निचले तबके की वजह से, क्योंकि हम उनको अपने साथ नहीं जोड़ पा रहे हैं। और दूसरे नंबर पर जो हमारे जो दौलतमंद भाई हैं, जो दौलत को दबा करके बैठे हुए हैं और वो अपने भाइयों की तरफ नहीं देख रहे हैं, वो सबसे पहला काम उन्हें करना चाहिए। वो आगे आएँ, वो हर तरीके से हर तंजीम के जो भी तंजीमें, पसमानदा, अर्जाल तंजीमें हैं, उनका वो सपोर्ट करें, उनका समर्थन करें और अपने पैसे को सही जगह खर्च करें, ताकि हमारी जो मांगे हैं सरकार से वो हम पा सकें। तो हमें उम्मीद है इंशाल्लाह कि हमारे सभी भाई इन चीज़ों पर ध्यान दें। केवल तंजीमों का बनाना मकसद ना हो, काम करने का मकसद हो, निष्पक्ष काम हो, बिना लालच के हो। सांसदी, विधायकी, राजनीति, ये सब चलता रहेगा, चलता आया है और आगे भी चलता रहेगा। इन चीज़ों से हट के हम समाज के हित में काम करें, और यही हमारे सभी संगठनों से अपील है, सभी भाइयों से अपील है। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी बात कुरान की एक आयत से शुरू करूँगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन, कल का दिन और परसों का दिन हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट दिन होता है। हाफिज़ साहब ने बड़ी अच्छी बात करी कि अम्बेडकर साहब, बाबा साहब का जन्म 14 को हुआ और 15 को जन्म आज़िम बिहारी साहब का हुआ। बड़ा कोइंसिडेंशियल है, लेकिन हाफिज़ साहब एक बात भूल गए, जब दोनों रुखसत हुए तो एक ही तारीख को हुए, 6 दिसंबर को। बाबा साहब का जो देहांत हुआ वो भी 6 दिसंबर को हुआ, और जनाब आज़िम बिहारी का जो इंतकाल हुआ वो भी 6 दिसंबर को हुआ। तो हमारे लिए तो ये लगता है एक ही रूप था। एक हिंदू दलित परिवार में पैदा हो गया, एक मुसलमान जुल्हा परिवार में पैदा हो गया। मैं हमेशा जब आज़िम बिहारी साहब की डेथ एनिवर्सरी होती है तो उनकी कब्र इलाहाबाद में है, अटाला में, कब्रिस्तान में, वहाँ मैं हाज़िरी देता हूँ। आज़िम बिहारी हमारे लिए पसमानदा मूवमेंट के जनक थे। उसके बाद
अब्दुल क़य्यूम अंसारी साहब ने कमान संभाली, फिरोज भाई, उन्होंने बहुत आगे बढ़ाया मूवमेंट को। उसके बाद एक पीढ़ी और आई जो जिनके नाम हम नहीं जानते। उसके बाद डॉक्टर कामिल कुरैशी और मेरे वालिद अब्दुल माजिद अदीब की पीढ़ी आई, जिन्होंने सन 78 में, मैं फिरोज भाई को बता रहा था, एक प्रोग्राम कराया। उसका नाम था, उस संगठन का नाम था जो पहली बार पसमानदा मूवमेंट वर्ल्ड इस्तेमाल हुआ, उसकी तारीख मैं आपको बता दूं, वो 78 में हुआ। उसका नाम था ऑल इंडिया तबकाती पसमानदा फेडरेशन, जो रजिस्टर्ड है और जिसके दस्तावेज मेरे पास मेरे फ़ोन में है। उसका एक फंक्शन 14 नवंबर 1969 आपके करीब तलकोटरा इंडोर स्टेडियम है, वहाँ हुआ, जिसके चीफ गेस्ट थे तत्कालीन मुख्यमंत्री ऑफ उत्तर प्रदेश श्री हेमवती नंदन बहुगुणा। तो जो लोग ये कहते हैं कि पसमानदा अल्फाज हमने क्वाइन किया, वो क्वाइन 1978 में हो चुका था। उसके बाद अली अनवर साहब आए, अली अनवर साहब ने काम किया। तो 5-6 पीढ़ियाँ काम कर रही हैं और हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं पसमानदा मुसलमान, जो कि 88% ऑफ द इंडियन मुस्लिम्स हैं, कि तहरीक पाकिस्तान में हमारा कोई हाथ नहीं था। हमारे हिंदू भाई को ये परेशानी है कि सारे मुसलमानों ने पाकिस्तान को वोट दिया, सारे मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाया, सारे मुसलमानों की भाषा उर्दू है, सारे मुसलमानों ने मुस्लिम लीग के साथी थे। मेरे भाई, ये बात मुसलमान को भी नहीं मालूम कि 1946 का इलेक्शन जो हुआ वो सेपरेट इलेक्ट्रेट पे था और सेपरेट इलेक्ट्रेट में पसमानदा मुसलमानों का वोट ही नहीं था। ओनली 12% मुसलमानों उसके नहीं इलेक्टेड थे और उसमें उनकी महिलाएं भी नहीं थी। तो 6% या 7% अशराफ मुसलमान में, जिसमें सैयद है, शेख है, मुग़ल है, पठान है, उसने वो वोटिंग लिस्ट में थे। और मेरा मानना ये है कि जब 7% आपने वोटिंग लिस्ट बनाई तो 5%, 100% तो पोलिंग नहीं हुई होगी, 60% 70% हुई थी। तो 4 या 5% लोगों ने पाकिस्तान बनाया। हम जिम्मेदार नहीं हैं पाकिस्तान के। केरला में हमारे मुसलमान भाई रहते हैं, उनकी ज़ुबान केरलाइट है। मलयालम, उनकी ज़ुबान मलयाली है। तमिल में तमिल है, भोजपुरी में भोजपुरी है, बंगाल में बंगाली है, ऐसे में असमी है। तो हम लोग ना कि ज़ुबान के बारे में कहते हैं कि ज़ुबान हमारी है, ना कि मज़हब के बारे में। मज़हब हमारा एक है, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मज़हब हमें दिया, जो दीन जो दिया, जो सहाबा इकराम ने फैलाया, जो कि ताबईन ने दिया, जो कि सूफियों ने दिया, जो कि अब्दालों ने दिया, वो अशराफों ने उसका साथ जो जिन्होंने अपराध किए उसके लिए पसमानदा मुसलमान जिम्मेदार नहीं है। हमारा पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन पहले भी नील था, अब भी नील है। आप देख लीजिए, किदवई साहब हैं और ये साहब हैं, मौलाना आज़ाद हैं, और आपके ज़माने में बीजेपी से भी शिकायत है। सैयद शाहनवाज हुसैन सुन्नी सैयद, सैयद मुख्तार अब्बास नकवी शिया सैयद। इधर आप देख लीजिए, कांग्रेस का भी हाल यही है। तो हम ये चाहते हैं कि हमें पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिले। विदाउट पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नथिंग ग्रोज। और मैं आपसे ये भी अर्ज कर दूं, मेरा आसिम बिहारी से लगाव यूं है क्योंकि मेरे वालिद ने दुनिया का वाहिद स्कूल जो कि आसिम बिहारी के नाम से है, वो मुरादाबाद में है और अभी चल रहा है। मैं उसका पहला स्टूडेंट हूँ। मेरा जो एक घर में शुरू हुआ था, फिरोज भाई, मुरादाबाद के मोहल्ला पीरजादा में, वो जो आप लाजपत नगर मुरादाबाद में है, उसका नाम आसिम बिहारी गर्ल्स स्कूल है। उसका पहला स्टूडेंट, उसका पहला तालिब इल्म मैं हूँ। ये बैठा है 1978 में। शारिक अदीब अंसारी उस आसिम बिहारी स्कूल का पहला। बिहार के अंदर भी स्कूल नहीं है, दिल्ली में भी, दुनिया में कहीं नहीं स्कूल आसिम बिहारी के नाम से स्कूल नहीं है, लेकिन मुरादाबाद में है। मुरादाबाद का फख्र इसलिए है, मुरादाबाद में वो स्कूल है। आप गूगल कर लीजिए। और दूसरी बात ये कह दूँ कि जब मूवमेंट शुरू किया, मूवमेंट से पहले हम जब स्कूल कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म थे, हम इस मूवमेंट पर काम करते थे, हम देखते थे, हमें ऐसा डिस्क्रिमिनेशन होता था। इस क्लास में भी होता था, क्लासरूम से बाहर भी होता था, सोसाइटीज़ के अंदर भी होता था। लेकिन आपसे मैं अर्ज कर दूं, जब अली अनवर साहब ने ये मूवमेंट शुरू किया, हमारे रिस्पेक्टेबल हैं, लेकिन वो हमेशा JDU स्पोक्समैन की तरह बोले। कभी उन्होंने पसमानदों की बात राज्यसभा के अंदर नहीं की। एक स्पीच दिखा दीजिए मेरी आप अली अनवर साहब को,
और जब भी उनसे मेरे तर्क हुआ, मैंने कहा आपका ऑफिस कहाँ पर है, तो बोले जहाँ अली अनवर बैठते हैं वहाँ उनका ऑफिस। आज अली अनवर, आज जब से ऑल इंडिया पसमानदा मुस्लिम महाज हम लोग चला रहे हैं, उसके ऑफिस फुलवारी शरीफ में भी है, रांची के अंदर भी है, लखनऊ के अंदर भी है, दिल्ली के अंदर भी है, हैदराबाद के अंदर भी है, और इंशाल्लाह बहुत जल्दी एक ऑफिस आपका श्रीनगर में खुलने वाला है और एक ऑफिस बॉम्बे के अंदर दादर में हम खोलने वाले हैं। आपकी दुआएं अगर साथ रहें। आपकी मांग क्या है, चाहते क्या है आप? सीधा पूरा अब इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, मैं अपना पूरा वाक्य पूरा कर दूं। बहुत लंबा हो गया ना। आप 2 मिनट और 10 मिनट आप 2 मिनट और बर्दाश्त कर लें। ये मैंने जो पहली बार जब ये पसमानदा मूवमेंट, जब मैं पॉलिटिकल लाइफ में थोड़ा बहुत एक्टिव हुआ, तो मैं ये पहली बार अगर आप खामोश हो जाएंगी, पहली बार मैंने नरेंद्र मोदी को खत नहीं लिखा। पहली बार खत मुझे बड़ी उम्मीदें थी डायनेमिक यंग कांग्रेस लीडर राहुल गांधी जी से। यहीं जवाहर भवन हमें करीब में है, यहाँ उनको मैंने इंटरव्यून किया, उनसे बात की, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। मैंने मुलायम सिंह जी से बात की, मैं बहन जी मायावती के एक पंडित जी हैं, उनसे बात की, 10 लोगों से बात करी, लेकिन कहीं से जवाब नहीं आया। जब नरेंद्र मोदी जी इस ऑफिस में आ गए तो हमने एक खत मायूसी भरा हमने लिख दिया कि ये प्रॉब्लम्स पसमानदा मुसलमानों की भी हैं, आप देश के प्रधानमंत्री हैं। तो यू वोंट बिलीव, विद इन 15 days आई रिसीव एन आंसर। तो ये आज जो महफिलें जो हो रही हैं, ये पहले क्यों नहीं हुई? यूपीए के दौर में क्यों नहीं हुई? उससे पहले दौर में क्यों नहीं हुई? ये सिर्फ यूं हुई क्योंकि नरेंद्र मोदी ने आपका मुद्दा उठा दिया। तो इसलिए मेरा आभार नरेंद्र मोदी को यूं है। ये मनमोहन सिंह के दौर पर तो हमने कोई मीटिंग नहीं कराई, डॉक्टर साहब हाफिज जी, उससे पहले प्रधानमंत्री और रहे, कभी मीटिंग ही नहीं हुई, कभी पसमानदा मूवमेंट का नाम भी नहीं आया। आज पसमानदा मूवमेंट जो देश के पटल पर है, वो सिर्फ यूं है क्योंकि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मुख से ये कह दिया। अगर हम करोड़ों रुपए खर्च भी करते, वो पहले तो हमारे पास खर्च नहीं होते, हम चंदा मांगने जाते हैं, ज़कात में लोग लाख रुपए दे देते हैं, लेकिन हम सोशल कॉज के लिए अगर चंदा मांगते हैं तो कोई हमें 10 रुपये देता है, कोई 50 रुपये देता है, कोई 20 रुपये देता है, कोई 100 रुपये देता है, 500 रुपये कोई नहीं देता। ज़कात के नाम पे लोग 1000 रुपये देते हैं। तो ये जो मूवमेंट चल रहा है और जो मीटिंग्स हो रही है, बहुत अच्छी बात है। आई एम वेरी हैप्पी। मैं अकेला मैं कोई क्रेडिट लेना नहीं चाहता, लेकिन ये क्रेडिट जाता है सिर्फ एक आदमी को, जिसका नाम नरेंद्र मोदी है। उसने आपका मुद्दा राष्ट्रीय पटल पर रख दिया और आज बहस हो रही है, चाहे वो फैयाज फैजी बोल रहे हो, चाहे मंसूर साहब बोल रहे हो, चाहे कोई और बोल रहा है, सब बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि देश का प्रधानमंत्री ने आपका लाल किले से भी बोला, हैदराबाद के अंदर भी बोला, जहाँ मौका मिलता है मुसलमानों की बात करने के लिए वो चाहता है। कांग्रेस ने कुछ नहीं किया आपके लिए, मोदी नहीं किया सब कुछ। सर अभी 5 बजे हम लोग भारत का क्वेश्चन पर कांग्रेस की सिर्फ एक ही प्रधानमंत्री थी, इंदिरा गांधी, जो 1975 में आपके रामलीला ग्राउंड में उन्होंने मुस्लिम मोमिन कॉन्फ्रेंस इजलास में आई थी। और मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि पीसी नहीं हो रही है, मुझे जाना भी है, इसके लिए माजरत। जो कुछ भी हो रहा है आज देश में, जो कुछ भी सरगर्मी पसमानदा मुसलमानों के नाम से हो रही हैं, उसका क्रेडिट ऑल इंडिया मुस्लिम पसमानदा के साथ साथ सारी हाफिज जी की तंजीम को है, और तंजीमें जो देश में काम कर रही हैं उनको है, और सब एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे आके पसमानदा मुसलमान, जो कि 88% मुसलमान है, जो कि दलित है, वंचित है, सोशली एजुकेटेडली बैकवर्ड है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, पॉलिटिकली बैकवर्ड है, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन उसे नहीं मिला, ना कांग्रेस ने दिया, ना बीजेपी ने दिया, ना एसपी ने दिया, ना बीएसपी ने दिया, ना जेडीयू ने दिया, ना आरजेडी ने दिया, किसी ने नहीं दिया, ना टीडीपी ने दिया, ना डीएमके ने दिया, ना कम्युनिस्टों ने दिया, किसी ने नहीं दिया। हमें सिर्फ दरी बिछाने के लिए और सोशल फेस भीड़ की तरफ गया। लेकिन अब समय आ गया है, राइट नाउ द टाइम हैज अराइव्ड। द पसमानदा मुस्लिम ऑफ इंडिया, आई एम नॉट आस्किंग एनीथिंग बियॉन्ड द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. Whatever I am asking under the Indian Constitution, and I want it right now, right here, with all the business. तो आपको तो नुकसान हो रहा है धर्म बदलने का। मैं, आप मुझे इंटरव्यून बार बार कर रहे हैं, आप मुझे 10 मिनट बाहर आके बात कर लीजिएगा, मैं आपकी सारी जवाब दूंगा। धर्म की जहाँ तक बात है, कोई नुकसान नहीं हुआ। हम अल्लाह के उस पैगंबर के उस धर्म में हैं जहाँ पर इक्वलिटी है, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हुई। जहाँ पर एक मुकाम यह है, यहाँ पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, सीरत, नव सहाबा इकराम
और अहले बैत अकराम के अकायद मौजूद हैं, जहाँ सूफियों वलियों को हिंदुस्तान की धरती को, जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यहाँ से इस धरती से मुझे अमन की हवाएं आती हैं। नुकसान और फ़ायदे का कॉन्सेप्ट जो होता है इंडिविजुअल होता है। कौम के सिलसिले में हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुस्तान का साथ था, है और रहेगा। हिंदुस्तानी मुसलमान ये नहीं डिमांड करता जो पसमानदा मुसलमान है कि हमें कुछ आउट चाहिए। वी नीड एवरीथिंग विद इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। और मैं ये बात क्लियरफाई कर दूं कि हिंदुस्तान का पसमानदा मुसलमान जो है वो लड़ाई लड़ रहा है जो कि लेट हो गया 100 साल। अम्बेडकर ने लड़ाई बहुत पहले लड़ ली, ज्योतिबा फुले ने लड़ाई बहुत पहले कर ली, पेरियार ने लड़ाई बहुत पहले लड़ ली। हम लोग अब लड़ रहे हैं, 5 पीढ़ी हो चुकी हैं, लेकिन टाइम आ गया है कि अब हमें हमारा हक दे दिया जाए। मुझे एम्स जाना है, इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, मंडल कमीशन में दिया हुआ है। सर अभी 2 मिनट। अब मैं बहुत इन्हीं अल्फाजों के साथ मुझे हाफिज जी मुझे जाना है, मुझे एम्स जाना है, इसलिए अगर मैं जल्दी बोल